मैं हूं शिखा भारद्वाज। अपने चैनल में आप सभी का वेलकम करती हूं। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ मसाला चाय की रेसिपी शेयर करने जा रही हूं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि बारिशों का मौसम है, कभी सर्दी कभी जुकाम की शिकायत लगी रहती है या कभी हल्का सा सिर में दर्द हो आपके, तो इस चाय को बना के पीजिए आप, तो काफी आराम आता है। और जैसे बच्चों को भी कभी सर्दी जुकाम की शिकायत हो जाती है, तो बच्चों को भी आप ये चाय थोड़ी सी दे सकते हैं। तो आइए बना लेते हैं मसाला चाय। जो कि ना सिर्फ सिर दर्द में आपको आराम देगी, बल्कि जुकाम और खांसी में भी बहुत राहत देती है। और इसके लिए हमने लिए हैं सिंपल घर के मसाले लिए हैं हमने। तो मैंने यहाँ पर लिए हैं कुछ ब्लैक पेपर कॉर्न्स यानी काली मिर्च है, तो 8 से 10 काली मिर्च ले लीजिए आप, और एक मोटी इलायची लेंगे। ये अगर गला खराब है तो गले को बहुत आराम देगी, ये चाय में खुशबू भी आएगी और सेहत के लिए अच्छी होती है बहुत। और साथ में लेंगे 2 छोटी इलायची, इससे हमें चाय में बहुत अच्छी खुशबू आएगी। 2 लौंग लेंगे, ये भी गले के लिए अच्छी रहती है बहुत, क्लोव्स है। और 1 इंच का टुकड़ा लेंगे हम दालचीनी का यानी कि सिनेमन स्टिक है। और कुछ अदरक लेंगे, एक टुकड़ा अदरक का ले लेंगे हम, छोटा सा टुकड़ा। और तुलसी के पत्ते लेंगे हम 8 से 10। और साथ में हम लेंगे चाय पत्ती, चीनी। तो चाय की पत्ती मैंने ली है 3 टीस्पून, जिस ब्रांड की चाय पसंद करते हैं आप वो ले लीजिए। और शुगर भी जितनी आप चाहें डाल सकते हैं, कम ज्यादा जैसे आप चाहते हैं पीना। और 1 कप मैंने दूध लिया है, और पानी लेंगे हम 1.5 कप। तो आइए हम चाय बना लेते हैं अपनी। सबसे पहले हम पानी रख देंगे गैस पर गर्म होने के लिए। जब तक पानी गर्म हो रहा है, हम अपने मसालों को कूट लेते हैं। तो हम लेंगे पहले बड़ी इलायची यानी कि ब्लैक कार्डमम लेंगे, और साथ में लेंगे 2 छोटी इलायची ग्रीन कार्डमम, 2 लौंग है, क्लोव्स हैं 2, 1 दालचीनी का टुकड़ा है यानी कि सिनेमन स्टिक, और हमारी 10 पेपर कॉर्न्स है, काली मिर्च है। अदरक भी डाल देंगे इसी में, 1 बड़ा टुकड़ा है अदरक का। और साथ ही हम तुलसी के पत्ते भी इसी में डाल देते हैं। और इन सबको हम बहुत अच्छी तरह से कूट लेंगे। और कई लोग जैसे अदरक को काट के डालते हैं चाय में, या फिर ग्रेट कर लेते हैं, कद्दूकस कर लेते हैं, तो उसका फ्लेवर पूरी तरह नहीं आ पाता। जिसको कूटते हैं इस तरह से हम अदरक को, तभी इसका अच्छा फ्लेवर आता है। तो हम इसे अच्छी तरह से कूट लेंगे, अदरक को, तुलसी, सारे मसाले, और फिर डालेंगे चाय में। तो लीजिए, हमने कूट लिया है अच्छी तरह से अदरक, तुलसी और सब मसालों को। और इतना मसाला 3 से 4 कप चाय के लिए काफी है, अगर आपको स्ट्रॉन्ग चाय पीनी है। और कुछ लोग अदरक को काट के डाल देते हैं चाय में, या कद्दूकस करके डालते हैं ग्रेट करके, तो इतना अच्छा फ्लेवर नहीं आता उसका। जब हम इस तरह से कूटते हैं हम अदरक को, तो उसका पूरा जूस निकल आता है अदरक तुलसी का, और चाय बहुत ही अच्छी खुशबूदार और टेस्टी बनती है। तो हमारा पानी गर्म हो गया है, हम इसमें डाल देते हैं अपना मसाला जो हमने कूटा था अभी। अदरक, तुलसी और सब मसाले हैं इसमें, मोटी इलायची, छोटी इलायची, लौंग है, काली मिर्च है, और एक छोटा टुकड़ा सिनेमन स्टिक का भी है। सब डाल देते हैं पानी में, और डालते ही पानी में बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी है एकदम से। तो अब इसको हम कवर कर देते हैं, और स्लो गैस पे हम इसे कम से कम 5 मिनट के लिए पकाएंगे, ताकि अच्छे से सारे फ्लेवर्स आ जाए पानी में। तो 5 मिनट हो गए हैं, हम इसे खोल के चेक कर लेते हैं, और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। और फ्रेंड्स, हमने 5 मिनट तक पकाया था इसको, मसालों को पानी के साथ, ताकि सारे फ्लेवर्स पानी में अच्छी तरह आ जाएं, ताकि जब हम इसे पिए तो हमारे लिए बहुत फायदेमंद हो। और अगर आपको बहुत ही कोल्ड कफ है, गला बहुत खराब है, तो इसी तरह से काढ़ा बना के इसे छान लीजिए अच्छी तरह से, और फिर इसमें शहद डालकर आप पी सकते हैं। तो अभी तो इसकी हम चाय बनाने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं कि पानी में बड़ा अच्छा सा कलर आ गया है तुलसी का और अदरक का। और इसमें अब डाल देते हैं हम चाय की पत्ती। तो जितनी आपको चाय बनानी हो, तो मैं बना रही हूँ 3 कप, तो मैं 3 टीस्पून डाल रही हूँ। 3 टीस्पून डाल दी मैंने। और अगर आपको लगे कि पकते पकते पानी कम हो गया है, तो आप पानी बढ़ा सकते हैं इसमें। तो हम अपनी चाय पत्ती को कम से कम 2 मिनट तक पकने देंगे इस तरह से। और साथ में ऐड कर देती हूँ शुगर, जितनी आप पसंद करते हो। मैं तो उसमें 3 टीस्पून डाल रही हूँ शुगर। तो 2 मिनट हो गए हमारी चाय की पत्ती को पकते हुए। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं 1 कप दूध ऐड कर देंगे इसमें हम, और बॉईल आने का वेट करेंगे। तो हमारी चाय में बॉईल आने लगा है, तो अब हम गैस स्लो कर देंगे, और इसको कम से कम 2 मिनट्स के लिए और पकने देंगे, अच्छी तरह से करने देंगे इसको अच्छी तरह से। तो एक बॉईल आने के बाद हमने गैस स्लो कर दी थी, और 2 मिनट्स हमने पकाया है अपनी चाय को। तो हमारी चाय रेडी हो गई है, बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। तो चलिए इसे छान लेते हैं।
तो लीजिए तैयार हो गई हमारी स्ट्रॉन्ग मसाला चाय। और फ्रेंड्स, कभी अगर आपको बहुत थकावट है, जुकाम खांसी है, या कहीं बारिश से भीग कर आए हैं बाहर से, तो इस तरह से मसाला चाय बनाकर पीजिए आप, तो काफी आराम आएगा आपको। तो फ्रेंड्स, इस उम्मीद के साथ कि आपको मेरी मसाला चाय की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।